लटकने कुछ नहीं देंगे, ना लटकना चाहिए। वही बहुत लंबा व्लॉग हो रहा है, ये बहुत लंबा व्लॉग हो रहा है, अरे काम छोड़ दो। प्यारी सी हो जाएगी, हर चीज है वो सही काम करे और मैं बुढ़ापे में फिट होके मरूं। बाकी वाले जो डेज है वो लटक जाते हैं। Sunday, it is active cardio day according to Chris Gathens. He says कि आपको सुबह भी करना है 25 minutes cardio और 25 minutes रात को. लेकिन obviously यार we are not professional bodybuilders और Sunday को भी if I will be doing this all day, तो I think मुझे मर जाना चाहिए. I think उड़ जाना चाहिए. तो जो हमारी theory है to make it our lifestyle, उसके हिसाब से हम एक ही time पे करते हैं cardio. Because today we not going to do abs. We're not going to do any muscle. So we will do a 50-minute cardio. अच्छा उसमें मैं switch करूँगा because I get bored यार, एक ही steady fast में करता रहो, steady state में एक cardio. So I will switch. I will do cardio. I will do treadmill. I will do elliptical. I will do that stepper. So उनको मैं divide कर लूँगा 10 minute, 20 minute. और एक tip है मेरे, हर कोई करता होगा. I use that stand, ये जो logging rig है, and I watch something. क्योंकि इट्स रियली बोरिंग. कार्डियो से इसलिए जान जाती है, गाने सुन के आप बोर हो जाते हो. एट द एंड ऑफ द डे यू नीड समथिंग. तो यस्टरडे आई स्टार्टेड दिस क्योंकि अब क्योंकि कार्डियो लंबा होता जा रहा है. 25 मिनट्स आर वेरी लॉन्ग और अभी हमने 50 तक पहुंचना है. 50 मिनट्स, ओ माई गॉड. तो आई स्टार्ट वॉचिंग समथिंग विच इज 30 मिनट्स. तो पूरा एक एपिसोड देखता हूँ नेटफ्लिक्स और अमेजोन पे, तो गुजर जाता है टाइम. This, अभी तक तो ये ठीक जा रहा है. आज मैं इस पे जरा ज्यादा गौर करूंगा क्योंकि आज मैं इसको हर टाइम पे एग्जैक्टली ऑन करूंगा. कल भी मैंने आप लोगों को दिखाई इस सेट के 2500 कैलोरीज मैंने उड़ाई हैं. तो अगर ये देखा जाए तो यार एज सच थोड़ा सा पास ही है, नॉट दैट फार अवे. सो मैं नहीं चाहूंगा कि मैं रिव्यू दे दूं कि ये बिल्कुल जाया है. ऑब्वियसली चीज जो है वो किसी वजह से बनी है. इट्स नॉट दैट चाइना वाला टाइमेक्स का है, पता नहीं 8000 का है 7000 का, माय ब्रदर गेव मी. चलाते हैं. और आज जो है क्योंकि आज संडे है, आई हैव नथिंग एल्स टू डू. मुबारक हो, जिम ही बंद है. वाह रे वाह, संडे को जिम बंद है, हमें पता ही नहीं. अब क्या करूं मैं. एंड वी आर बैक. गुड न्यूज इज कि जिम खुलेगा 4 से 7. आज कोई प्री वर्कआउट नहीं. आई ओनली हैड 2 कॉफीज. दैट्स व्हाट आई टेल यू कि यार अगर प्री वर्कआउट लेने के पैसे नहीं है तो गो फॉर द कॉफी. और मैं अपनी बॉडी को 2 दिन ऑफ करता हूँ इन चीजों से. बॉडी अप एंड डाउन होती है, आप उसको आदि नहीं करोगे. सो स्टिल गो 1 आवर टू गो. तो मिशन I got problems are sober. My run through the money, depression be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back, tell me I'm garbage. I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone in progression, it's all that I wanted. The foe in affection, I summon and dub it. Cause bitch, I got problems are sober. My run through the money, depression be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back, tell me I'm garbage. I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone in progression, it's all that I wanted. The foe in affection, I summon and dub it. Why you be all in my line about nothing? Why won't you go get you a dollar or something? Don't hang with a nigga who lying for nothing. I see that we different, you riding, I double. I don't do discussions on bragging about hundreds. Don't go to your places, I know that they sunken. Don't call me your brother, I barely can trust you. I talk to a shorty, she bagging the bucket. And I'ma need all of my dollars on corporate. So hand me the money, I divvy the pot. I'ma give all of my people a portion to build them a fortune. I'm flipping the rock. I can't be mixy when iffy the vibe. And 40 on 50 is really the time. Why are you all on my phone like you want me? Like you wasn't pushing the kid to the side. I don't know if you bitches are thinking I'm blind. Cross on my crosses and doubt on my eyes. Done with your efforts, I'm dealing with pressures. I know it's a lesson, that's word of the wise. Dubbing the mixes, I'm mixing. I know I've been missing. I needed some personal time. Fuck all the pictures, dimensions. I done with your. संडे से एक्चुअली मुझे बहुत इंतजार रहता है संडे का, बिकॉज संडे इज द डे व्हेन आई गेट टू टॉक. दिस इज द मोस्ट इजी पार्ट ऑफ माय ट्रांसफॉर्मेशन, जस्ट सिट देयर एंड टॉक विद यू गाइस. अच्छा टुडे वी गोना टॉक अबाउट द ट्रेनर्स. डू वी नीड अ ट्रेनर और नॉट? आई विल टेक योर क्वेश्चंस एंड आई विल आंसर देम. सो आई विल स्टार्ट विद द डे.
Today, we had glutes and the cardio. The cardio was 50 minutes because we did in one go. I hardly took about 2 minutes, 3 minutes rest between those machines. So it was fun as compared to the park one because things do come into play. The road, the drag you get, aap jab khud walk karte ho, it's much more than you do on the treadmills. Like it's still, again, I emphasize on this, ke I'm not gonna make my life or your life by telling you ki nahi, jo hai, yun karna hai, woh karna hai, kuch nahi karna hai. All you have to do is do whatever you want to do. Be that guy who loves it, who enjoys it. Har ladke ka masla yehi hai ki shaadi se pehle he wants to look good on his big day. तो वो बिग डे के चक्कर में आगे वाले जो डेज है वो लटक जाते हैं. नहीं लटकते नहीं है, मतलब मसले हो जाते. लेकिन ओवरऑल अब स्टार्ट करते हैं दिन. टुडे वी डिड ग्लूट्स विच आई लव ग्लूट्स. ग्लूट्स का सीन यार मैं बता चुका तुम लोगों को पहले ही, लेकिन टुडे आई वेंट अ स्टेप फर्दर क्योंकि आज मैंने आई डिड अबाउट 5 एक्सरसाइजेस ग्लूट्स की. और ग्लूट्स जो है स्टिल आई एम नॉट देयर, आई एम वे बिहाइंड क्योंकि आई एड वेट्स. तो अभी तो आई वॉज जस्ट डूइंग दिस द बैंड, द रेजिस्टेंस बैंड विच आई हैव, इट्स माई ओन, तो नी पे पहन के. बट आई फेल्ट वेरी गुड बिकॉज द लोअर बैक वॉज ऑल्सो गेटिंग स्टिफ, दैट मीन्स इट वॉज प्लेइंग इट्स पार्ट और वो भी स्टिफ हो रही थी. सो ओवरऑल वर्कआउट में वी डिड ग्लूट्स एंड लोअर बैक. जो लोअर बैक है इट्स गोइंग टू प्ले अ ह्यूज पार्ट टुमारो बिकॉज टुमारो आई विल एड वेट्स ऑन माई एंकल. और मैंने अब जो है क्रंचेस का भी वेट बिकॉज ये जो एब्स है, द एब्स आई हैव, इनको मुझे बड़ा करना है. द बिगर दे आर द बेटर दे आर. और इनको बड़ा करना बहुत आसान है. ऑल यू नीड इज रेपिटेशंस कम करो एंड ऐड वेट. वो वेट फिर यहीं से उठता है. सेम गोज फॉर द मसल्स ऑल्सो. एनीवे ओवरऑल वीक का अगर मैं रिव्यू करूँ तो वीक के बीच में कहीं आई फेल्ट कि मेरी बॉडी जो है वो बिल्कुल ही मुरझा गई है. आई वॉज टेलिंग यू डे बाय डे, दैट्स ओनली बिकॉज जो डाइट है वो हमने बहुत ज़्यादा कम रखी हुई है ऑनेस्टली, क्योंकि हमें तो कट करना है. मेरा मानना यह है कि कट करना मुश्किल है, फैट रिड्यूस करना मुश्किल है. बॉडी की प्रोटीन इंटेक और ये सिर्फ आप एक वीक, 6 दिन 5 दिन में आप इसको रिकवर कर सकते हो. आपको पता चलेगा बॉडी खड़ी हो जाएगी. अब टुडे इज द फर्स्ट डे आई डिड कैलोरी काउंटर. मैं अभी आपको उसका दिखाता हूँ कि मैंने कितनी कैलोरीज आज कंज्यूम की हैं. स्टिल इन डेफिसिट लेकिन पूरी की हैं. आई एम रियली हैप्पी विद द वीक टू और आई टुक माई शॉर्ट्स अगेन टुडे. सो हमने शुरू में ले लिए वीक वन के बाद और वीक टू के बाद शॉर्ट्स ले लिए एंड द डिफरेंस इज वे वे क्लियर. लेकिन स्टिल व्हाट माय प्लान इज के ऑन द वीक 4 कमिंग संडे से अगला जो संडे है आई विल शो यू माय 4 वीक्स. क्योंकि यार ड्यूरिंग दिस होल थिंग आई गेट टायर्ड और मैं भी लूज करता हूँ मोटिवेशन. यार आई एम ह्यूमन ऑल्सो, इंसान हूँ मैं तो. डाइट करके और ये जो पूरी, आपको पता आप बिल्कुल मैकेनिकल हो जाते हो. तो उस चक्कर में ना आई यू फील लो समटाइम्स. अब छुट्टी भी नहीं कर सकता. अगर छुट्टी की तो ये लोग कहेंगे इसने आज ब्लॉग क्यों नहीं किया. सी माई होल, मैं शेख हूँ भाई. मैंने इस चीज़ को भी यूज़ किया है अपने ही फायदे के लिए. डीमोटिवेट होते हैं. तुम लोग को पर वीक रिजल्ट दिखाऊंगा ना, तुम लोग कहोगे यार ये तो क्या इतना कुछ नहीं. लेकिन हमने हर तरह जाना है. आई डिड माई वेट, आई लॉस्ट अनदर 1/2 kg. मैंने आप लोगों को पहले ही बताया था कि आहिस्ता आहिस्ता कम होगा क्योंकि वो जो इनिशियल ईजी फैट होता है और जो स्टमक का साइज छोटा होना होता है, यू गेट माई पॉइंट, तो उस चक्कर में बहुत जल्दी हो जाता है. लेकिन उसके बाद ये डीट हो जाता है. तो ये डीट हो गया. अब हम इसको डीटनेस कम करेंगे. अच्छा, जो हमारा मेरा वरिंग पार्ट है, वरिंग पार्ट इसलिए क्योंकि मैं कभी भी नहीं चाहूंगा कि जो चीज मेरे पास हो वो खत्म हो जाए. तो आई हैव स्टिल हाउ मेनी वीक्स, 10 वीक्स टू गो. और ये जो है ना, ये इफ यू सी इट्स नॉट दैट पॉपिंग, इट्स नॉट फ्लेक्सिंग लाइक इट यूज टू बी बिकॉज अंडर न्यूट्रिशन है, कम खाना है, इसके अंदर प्रोटीन की कमी है. तो उस चक्कर को भी मैं पूरा करना, आज से मैं शुरू हो गया हूँ. टुडे आई हैड 1800 एंड सम कैलोरीज, थोड़े से फैट्स ज़्यादा थे, अबाउट 50 grams ओवरऑल. एक चीज़ कम नहीं, एक चीज़ ज़्यादा नहीं. तो क्वेश्चन आंसर्स पे बाद में आऊँगा. तो ये है आज की कैलोरी इनटेक. अब मैंने इसी को डेली आप लोगों के साथ शेयर करूँगा, कोशिश करूँगा कि दिखाता जाऊँ.
क्या खाता होगा, नहीं भी दिखा पाया तो यार ऑब्वियसली कहीं बिजी होता है इंसान, कई चीज़ें मैं स्किप कर देता हूँ, मैं ऑन द रश होता हूँ. मैं आई डू एंजॉय टॉकिंग टू यू, नो डाउट इन इट, लेकिन मैं भूल जाता हूँ कभी कभी, क्योंकि इट्स हार्ड टू कैरी इट ऑल द टाइम. आई स्टिल हैव माई जान 10 weeks टू गो. 10 weeks में काटना है और हमने इसको खड़ा करना है. अगेन हमारा टारगेट है, हमने प्रो बॉडी बिल्डर नहीं बनना, नहीं बाबा. हमने कोई बिल्कुल स्किनी मरियल नहीं बनना, हमने एक हैप्पी गो लकी फिट लड़का बनना. दैट्स आर मिशन. जितना हमारे पास मसल है, थोड़ा है ज़्यादा है, हम उसी को निकाल देंगे. हैप्पी हैं हम, हमें अच्छा लगना है कपड़ों में, लेकिन हमारा टारगेट है कि एंड ही कटिंग वाले एब्स हों जब हम नंगे हों. सबसे पहले यार, बिफोर आई टेक क्वेश्चंस, जो लड़के सिर्फ मुझे सपोर्ट कर रहे हैं, जो सिर्फ ये वीडियो इसलिए देखते हैं टू सी माई स्ट्रगल, और दे ऑलवेज से कि कीप गोइंग, गुड वर्क, कोच बताते हैं कि अभी वो वर्कआउट नहीं भी कर, स्टिल दे आर वॉचिंग इट, दैट शोज कि उनके अंदर कहीं ना कहीं वो एलिमेंट है जिम का, और वन डे दे विल गो. सो ये सारी उनके काम आएगी, जस्ट फॉलो इट, और इंशाल्लाह जो रिजल्ट्स मेरे हैं, मैं कोई सुपरमैन तो हूँ नहीं, आई एम जस्ट लाइक यू. तो अगर मेरी बॉडी रिएक्ट करेगी तो तुम्हारी भी करेगी. द मेन रीजन वाई वी आर डूइंग दिस, जाता हूँ पहले टॉपिक पे. आज तक पाकिस्तान में हार्डली 3 से 4 ऐसे कोच नजर आए हैं या ऐसे लोग नजर आए हैं जिनको सचमुच आपको देख के लगता है कि इनको नॉलेज है. वरना क्या होता है, नॉर्मली ट्रेनर जो जिम में होते हैं वो होते हैं जो आते हैं जिम में, कोई और जॉब कर रहे होते हैं आफ्टर 1 year 1.5 year, और इट्स अ ट्रेंड, इट्स अ रियलिटी. जिम के मालिक कह देते हैं या कोई और कह देता है, अच्छा तुम ट्रेनर क्यों नहीं बन जाते, वो एक्सरसाइजेस देखते हैं इधर से उधर से, एंड दे वन डे दे से वी आर ट्रेनर. व्हेन आई मूव टू कराची, आई हैव मेंबरशिप्स इन अबाउट 6 gyms इन कराची. डिफेंस में 3 हैं, एक उधर कारसाज के पास, तो इस तरह फैले हुए, कभी किसी जिम कभी किसी, इट्स बीन 4 years. तो आप यकीन करो मैं कहीं भी जाता हूँ, अच्छा जस्ट टू पुश माई सेल्फ, आई गॉट अ बिट लेजी बिफोर, तो मैंने कहा यार ट्रेनर के साथ करता हूँ, ईजी हो जाएगी लाइफ, अब वो बात भी नहीं, वो पैशन भी नहीं, तो वाई बॉदर ट्रेनर रखो. 2 ट्रेनर ऐसे थे कि जिनको 10 से 15 दिन बाद पैसे देने के बावजूद मैंने कहा नहीं मुझे नहीं करनी, एंड दे सेड नहीं अभी यूं, मैंने कहा नहीं, बिकॉज द थिंग इज आपको पता चल जाता है कि ट्रेनर की क्या इंटेंशन है, कितना मेहनती है कितना नहीं है. और सच पूछूं तो देखो, नोबडी लाइक्स टू वर्क, आपको जॉब पे जाने का मजा नहीं आता, आफ्टर सम टाइम मैं ड्रामे से बोर हो जाता हूँ, क्योंकि काम है ना, तो वो उसका काम है, वो दिल से तो नहीं कराएगा. एंड मेरा ये मानना है कि जितना प्यार आप अपने आप को कर सकते हो अपने माँ बाप के बाद, कोई नहीं कर सकता. एंड ट्रेनर्स डोंट गिव अ एफ अबाउट यू. तो वो क्या करते हैं, 3 से 4 लोगों को इकट्ठे करा रहे होते हैं, चलो ये कोई कर रहा है सही नहीं कर रहा. तो माई थेरी इज यार, अब मैं आ रहा हूँ क्योंकि आगे कई लड़कों ने मुझसे पूछा था कि अबाउट ट्रेनर, माई थेरी इज कि यू डोंट नीड अ ट्रेनर, आप अपने ट्रेनर खुद बनो. ठीक है, एक ट्रेनर है जिसकी जिंदगी का पूरा सर्कल ही जिम है, वो सुबह आता है रात को जिम से जाता है, और वो सारा दिन जो उसके आते हैं क्लाइंट्स उनको अपना ही डोला दिखाता रहता है, ये देखे नहीं. ट्रेनर वो नहीं जो खुद फिट हो, ट्रेनर वो होता है जिसको आप कहो कि यार आपने किसको भी फिट किया है, शो अस रिजल्ट्स. तो ट्रेनर्स के पास कोई भी ऐसा इंसान नहीं होता, कोई भी ऐसी लड़की लड़का नहीं होता जिसको वो कहें ये मैंने 6 महीने में, हमेशा उनके पास स्टोरीज होती हैं और उनके पास कोई प्रूफ नहीं होता. अब ये जो भी ट्रेनर सुन रहा है, आई डोंट गिव अ एफ, क्योंकि ये रियलिटी है. आई जस्ट लाफ एट देम, क्योंकि आप किसी का भला नहीं कर सकते और वो आपसे सच भी नहीं बोल सकते. अगर वो आपसे सच बोलें कि यार नहीं आपका कमिटमेंट कम है, जो हम कह रहे हैं वो आप खाओगे नहीं, आप उन्हें छोड़ दोगे, तो फिर वो छोड़ दोगे तो उनकी फीस चली जाएगी. दैट्स व्हाट दे टेल मी. आई ऑलवेज आस्क देम कि क्यों कर रहे हो लोगों के साथ ज्यादती, एंड दे से फाद भाई ये लोग मेहनत तो इतनी करेंगे नहीं तो फिर हम क्यों करें. और रियलिटी है यार, उनका काम है, लेकिन आपको अपने साथ सिंसेयर होना है. माई सजेशन इज कि डोंट गो फॉर अ ट्रेनर. अगर मैं यहाँ बैठ के इतनी जिंदगी में जिम करके शुगल करके, आई नो ऑल द गेम्स, स्टिल आई नीड समबडी टू फॉलो, सो आई फॉलो क्रिस गैथिन्स. एक लड़के की बात का आंसर देना चाहूंगा, ही आस्क मी कि वाई क्रिस गैथिन्स, आई ऑलरेडी टोल्ड यू, बिकॉज ही इज अ गोरा लेकिन स्टिल अ बिट रफ देसी गाय. कोई लटरम पटरम नहीं है, कोई शशके नहीं है, टू द पॉइंट एक्सरसाइज, 50 रेप लगाओ, ये करो, 200 गालियां निकालता है एडवांस में ही आपको, कि आपको पता होता है कि अच्छा मैंने जिम नहीं किया तो ये तो गालियां मुझे भी निकाल रहा है. तो
तो यार मैं जरा देसी टाइप का आदमी हूँ, तो जिम स्टेपोनी द जिम आर्मी गाय, मैंने उसका भी प्लान एक बार फॉलो करने की कोशिश की थी। इतनी कहानियाँ उसके प्लान में, ये कर लो वो कर लो, नहीं लाइफ इजी रखनी है। एथलीन एक्स वाला जेफ जो है, आई हैव हिज ऐप ऑल्सो, आई बॉट दैट, सस्ती सी ऐप है, तो उसका भी मैंने देखा, ही इज कुछ ज़्यादा ही नरम सा बिल्डर है वो। तो हम यार जरा देसी टाइप के आदमी हैं, तो दैट्स वाई आई लाइक क्रिस गैथिन्स। और लास्ट टाइम मैंने आई ट्रांसफॉर्म, तो मैंने क्रिस गैथिन का प्लान फॉलो किया था, द 4 week प्लान जो आगे जाके मैं करूँगा। इस प्लान के मेरे सिर्फ रह गए हैं 6 weeks, 6 weeks में हमने ट्रांसफॉर्म करना है। तो दोस्तों ट्रेनर आपके सामने फनकार बनता है। आई सी ट्रेनर जो नए लड़कों का मजाक उड़ाने की कोशिश करेंगे, उन्हें डीमोटिवेट करने की कोशिश करेंगे, अपने डोले दिखाएंगे, ये करतब करके दिखाते हैं। टेल देम कि इट्स योर जॉब। तुम हो सकता है बैंक में हो, तुम टीचर हो, कुछ हो, उसको कोई, तुम, वो तुम्हारी जॉब नहीं कर सकता। दैट्स हिज लाइफ, दैट्स हिज लाइफ्स वर्क, दैट्स ही इज शोइंग यू, यू आर नॉट अ ट्रेनर। तुमने उसके जैसा नहीं दिखना। ऑल यू नीड इज अ गुड बेली, एब्स नहीं भी है, भाड़ में जाए, यू जस्ट वॉन्ट अ लुक गुड। लेट्स गेट क्लियर ऑन वन थिंग, हम जिम क्यों जाते हैं, हम क्यों अपने आप को इतनी पेन से गुजारते हैं, टू लुक गुड, राइट। अब मैं ये तो नहीं कहूँगा कि यार मैं जिम गया था क्योंकि मैं हमेशा से चाहता था कि मेरी जो हर चीज़ है वो सही काम करे और मैं बुढ़ापे में फिट होके मरूँ, नहीं। आई वॉन्टेड टू लुक गुड, मुझे पता था अच्छा कपड़े पहनूंगा तो अगर ये नहीं होगा तो ये बुरा लगेगा, टी शर्ट हैंगर लगेगी, जो हर लड़के का मसला है, बाजू से पसी होनी चाहिए, यही है ना। तो उसके लिए ज़रूरी नहीं है कि आप अपनी जीना मरना एक कर लो, इसलिए ट्रेनर्स हैं, द ट्रेनर सिंड्रोम। तो आज से मैंने इसका नाम रख दिया है ट्रेनर सिंड्रोम। तो जो ट्रेनर सिंड्रोम है ना, उस पर तो बिल्कुल ना जाना, क्योंकि मुझे बड़ा अजीब लगता है जब मैं किसी लड़के को देखूं कि वो उसके साथ ज्यादती हो रही है। दिस वॉज माई थिंग अबाउट ट्रेनर्स, यू डोंट नीड अ ट्रेनर, सिलेक्ट एनी बडी ऑनलाइन, फ्री वाले जितने भी हैं उनको करो। पैसों वाले के बारे में हम आगे जाके बात करेंगे, वो भी पूरी पूरी एक वेबसाइट है, पूरा एक प्लानट है। अभी मुझे किसी ट्रेनर को जलील करना होता है, मैं उससे 2-3 क्वेश्चन पूछ लेता अबाउट सप्लीमेंट्स, और वो यही बात करते हैं, हम अभी ये नहीं कर रहे, हम अभी वो नहीं कर रहे। तो बेटा तुम कुछ भी नहीं कर रहे, थियरीज बहुत आगे चली गई हैं। मैं भी जब जिम करता था तो 3-4 सप्लीमेंट्स थे, अब तो साला हर चीज़ का सप्लीमेंट। आंसर करें क्वेश्चंस के जो पूरे वीक तुम लोगों ने पूछे, बहुत ज़्यादा आते हैं क्वेश्चंस, नो डाउट। लेकिन यार मैं कौन सा शैम्पू यूज़ करता हूँ, मैं ये क्या करता हूँ, मैं वो क्या करता हूँ, और मैं अगर कोई भी ब्लॉग शुरू से देख रहा है तो सप्लीमेंट्स के बारे में मैं बता चुका हूँ। इफ़ आई विल ऐड समथिंग, जैसे एक आध चीज़ है जिसके बारे में बताऊँगा, तो आई विल टेल यू, अदरवाइज आई एम नॉट गोना रिपीट माई सेल्फ। दिस संडे थिंग इज गोइंग टू बी आवर थिंग, हम आपस में बातें करेंगे। ऐसे होते हैं जो मेरे दिल के बहुत जाके लगते हैं, तुम लोग इतना बड़ा बड़ा खत लिखते हो, तो आई फील यार के रिस्पॉन्सिबिलिटी आ गई है शेख तेरे पे, तो अब कोई बात नहीं, अल्लाह मालिक है। जीशान अहमद की, जीशान ने कहा थैंक यू, यू आर डूइंग गुड फैन, ये सब कुछ, फिटनेस आइडियोलॉजी मेरी उन्हें अच्छी लगी है, ये सब कुछ। अब उन्होंने कहा है मुझसे कुछ क्वेश्चंस पूछे जीशान ने, तो जीशान, इट इज़ नेसेसरी टू टेक मल्टीपल सप्लीमेंट्स फॉर लीन बॉडी। देखो आप सप्लीमेंटेशन क्यों करते हो, मैन ऑब्वियसली आप कोई चीज़ें पूरी नहीं कर सकते। सप्लीमेंट की जो डेफिनेशन है क्यों होती है, बच्चों को सप्लीमेंट्स दिए जाते हैं, औरतों को दिए जाते हैं, तो यार अब अगर आप लीन बॉडी की तरफ जाते हो, इफ़ यू कैन डू इट, अगर आपके पास टाइम है, सबसे पहली बात, अगर आपके पास टाइम है तो आप वो सब चीज़ें नेचुरल सोर्सेज से पूरी करो। अगर मैं, मेरे पास टाइम नहीं यार, मैं नहीं खा सकता 30 अंडे वाइट एग्स, मेरे पास तो पिछले दिनों बॉयल करने का भी टाइम नहीं था कि वो जो 5 मिनट में होते हैं, आई एम ऑन द गो, तो वो बहुत इजी होता है मेरे लिए स्कूप लेना। तो जो सप्लीमेंटेशन है वो इसलिए ज़रूरी होती है, हर चीज़ की रिप्लेसमेंट है। मैं बता चुका हूँ वाई कॉफ़ी इज़ इम्पॉर्टेंट, वो वीडियो देख लो। अगर आप बर्नर नहीं खाना चाहते, पैसे नहीं वहाँ लगाना चाहते, तो कॉफ़ी पी लो, कॉफ़ी इज़ देयर। अच्छा अगला क्वेश्चन था आप ही का जीशान, वर्किंग आउट 6-4 week is enough for lean body with prominent muscle. देखो ये मैटर नहीं करता कि आप कितने दिन एक्सरसाइज करते हो, 5-6 days. Obviously आप 6 दिन करोगे ज़रा ज़्यादा एक्सर्शन करोगे, आप उसके बाद खाते क्या हो, दैट वॉट डिफाइन्स योर बॉडी। अगर मैं जिम करने के बाद मिल्कशेक पीऊँगा तो आई बी अ भोलू पलवान। इफ आई विल गो फॉर जस्ट एग वाइट्स आफ्टर 10 days मेरी बॉडी यूं हो जाएगी, लेकिन यूं प्यारी सी हो जाएगी। यू वर 82 एंड नाउ यू आर 75, योर हाइट इज 5'10". देखो हमेशा आपने ये नहीं करना कि फास्ट शेक ने इतनी ज़्यादा चीज़ें खानी है तो आपने भी खानी है, नहीं दोस्त, इनके बगैर भी गुजारा है। ऑब्वियसली क्योंकि विद टाइम आई एम नॉट एट
आई एम नॉट अ यंग गाय एनी मोर, मेरे बाल अगर मुझे उड़ गए तो गेम ही खत्म हो जाएगी. दैट्स व्हाई आई टेक सप्लीमेंट्स. मुझे हर चीज़ का होता है कि अच्छा आई नीड समथिंग फॉर माई बैक पेन, मुझे इंजरी है पीछे तो वो, क्योंकि मैंने अपनी डाइट की और ये चीज़ें नहीं ली. तो अफोर्ड करने की बात, आपको पाकिस्तान में वी आर लकी कि हमारे पास जो है रिसोर्सेज बहुत ज़्यादा है. यू आर लूजिंग वेट 82 से यू आर एट 75 पे. अच्छा फॉर 5'10 75 इज़ आइडियल वेट अगर तुम पूछोगे लोगों से. मसल विद टाइम आता है, ये याद रखना, मैजिक नहीं हो सकता. वी आर नॉट सेलिंग स्टीरॉयड्स और आई एम नॉट टेलिंग अबाउट स्टीरॉयड्स. मसल नहीं बनता बेटा इतनी जल्दी. इट टेक्स टाइम, इट टेक्स मोटिवेशन, इट टेक्स खाबे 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 खाबे. अच्छा क्योंकि तुमने तीन चार चीज़ें पूछी हैं, आई होप कि मैं बताता जा रहा हूँ. अच्छा यू सेड योर वीक पार्ट्स आर ग्लूट्स, हैवी बैक एंड चेस्ट, और तुम उसे रिड्यूस करना चाहते हो. अब रिड्यूस तो मेरी जान डेफिसिट से ही होता है सब कुछ. आई हैव अ हैवी चेस्ट ऑल्सो, लेकिन मुझे रिड्यूस करना था तो आई जस्ट गो फॉर डेफिसिट. आहिस्ता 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 निकलती है. डे 17 आई एम श्योर आई एम अंडर 17 नाउ, इवन दो आई डोंट वॉन्ट टू बी, लेकिन आई एम स्टिल अंडर 17. माई बॉडी इज टेलिंग मी, मैं यूँ कर रहा हूँ कुछ हो ही नहीं रहा, कुछ हो ही नहीं रहा. सो ग्लूट्स, मैंने आई जस्ट डिड ग्लूट्स टुडे. यू कैन वॉच इट, यू कैन डाउनलोड, देर आर सो मेनी ऐप्स. और यूट्यूब पे जाओ, बहुत सी लड़कियां ग्लूट्स लगा रही हैं, देखो वीडियो, तुम भी लगा लो. शर्म नहीं करनी जिम में कि लड़का कौन सी एक्सरसाइज लगा रहा है, लड़कियों वाली भाई लगा रहे हैं, हमारी मर्जी. तो मंड के ग्लूट्स लगाओ, हैवी से हैवी लगाओ, कम से कम रैप लगाओ, सो दे गेट अ बिट बिग. उनको मेन पार्ट बना लो अपनी लाइफ का. तो लंबा मैसेज था आपका, ये देखो अगर कोई देख सकता है तो. कासिम शेख साहब, कासिम 11 नंबर के टाइम से मुझे देख रहे थे, और ये और ये कौन सी मेडिसिन यूज करता हूँ फॉर हेयर एंड स्किन परफेक्टिलिटीज. कासिम यू आर डन. एम जैनुल आबिदीन, जैन भी 11 नंबर के टाइम से देख रहे हैं, थैंक यू. रिस्पेक्ट, इन 10 डेज आई स्टार्ट सीइंग रिजल्ट्स. थैंक यू कि तुम जो प्लान मेरा फॉलो कर रहे हो और मेरे साथ साथ कर रहे हो. मच मोटिवेटेड, आई एम टायर्ड एंड डोंट फील लाइक गेटिंग फॉर वर्क आउट, सी यू वीडियो. अच्छा तुमने तो यार थैंक्स किया और मैं तुम्हारा थैंक्स करता हूँ. स्टे विद मी जैन, तुम और मैं दोनों इकट्ठे फिट होंगे. जैन ने भी मेरे साथ ट्रांसफॉर्मेशन शुरू किया और 10 डेज बाद ही सीइंग द रिजल्ट्स. बस मेहनत करनी है, एंड मेहनत करनी है. तो बी दैट गाय कि मैं देखूँ और मैं कहूँ यार ये तो मुझसे ज़्यादा मेहनत कर रहा है. बी दैट गाय कि जो मुझे बीट करे, क्योंकि मुझसे कोई पूछता ना यार जिम करना है क्या करें क्या करें, तो मैं एक ही सवाल पूछता हूँ, तुम भी अपने आप से पूछ लेना कि जिम में सबसे ज्यादा फिट कौन है, सबसे ज्यादा मेहनती कौन है. मेरे जिम में मैं हूँ, सिंपल. तुम अपने जिम में हो जाओ, अगर तुम्हारा मेरा आमना सामना हो जाएगा तो देख लेंगे कौन है, ठीक है. राना हमजा, हाँ राना, ये तुम तो मेरे, तुमने तो मेरे तार छेड़ दिए पुराने दिल के. राना एक क्रिकेटर है, राणा फास्ट बॉलर है, उनके कोच उन्हें कह रहे हैं कि तुम जिम ना करो क्योंकि वो जाहिल हैं. क्योंकि देखो हर किसी की बात नहीं सुनते. अब आई एम अ बैट्समैन, मैं जब क्रिकेट खेलता था आई वांटेड टू बी अ क्रिकेटर, तो मुझे पता था विंग्स नहीं लगाने बिकॉज ये बैटिंग करते हुए ना ये फंस जाएंगे, मैं बॉडी बिल्डर लगूंगा. लेकिन फॉर अ फास्ट बॉलर यू नीड टू बी स्ट्रांग. अब तुम कह रहे हो कि तुम जो हो खा पी रहे हो लेकिन तुम गेन नहीं हो रहा, क्यों नहीं हो रहा? सिंपल, क्योंकि जितनी एग्जर्शन आई नो एज अ फास्ट बॉलर तुम करते हो गे, तुम्हें तो छीन छीन के खाना है लोगों से. माई सजेशन इज एटलीस्ट हैव 12 एग वाइट्स ग्राउंड में आफ्टर योर बॉलिंग सेशन, नेट्स के बाद फौरन. और मंड के मिल्कशेक पियो वहीं उसके बाद. मैं जब क्रिकेट खेलता था मेरी तो डाइट ही होती थी कि वो नान चने खाता था मैं और मिल्कशेक का जग पी लेता था. और तुम्हारा क्योंकि गेन का मसला है तो तुमने कम से कम 3000 कैलोरी करनी है. रिसर्च ऑन योरसेल्फ कि यार मैं एक फास्ट बॉलर हूँ, फास्ट बॉलर की डाइट कैसी होनी चाहिए, गो फॉर इट. You are not taking that much calories, protein intake कम है, that's why you're not gaining or not getting strong. Good luck for your future, बनना यार fast bowler, inshallah. अच्छा ये वो questions हैं जो मैंने select किए थे, बाकी तो यार तुम सब के comments जो थे thank you. ये मत समझना कि वो बकवास थे, बस अब सबके नहीं पढ़ सकता मैं. फैजान कहते हैं आपकी videos देखी, help मिली देसी style में. Especially about vitamin supplements, I'm confused about I'm gonna multivitamin fish oil and near future protein nitrotech pocket भी देखनी है. Again budget वाला मसला है. You are saying कि तुम्हारा ना नीचे मसल नहीं है, बॉडी हार्ड नहीं है. तो my suggestion is ये supplements के चक्कर में जो तुम सोच रहे हो कि मैं ये वाला सप्लीमेंट अभी ले लूँ फिश ऑयल, नहीं अभी यार अपनी बॉडी यूज करो, स्टे नॉर्मल.
ये आगे की चीजें हैं, ये मैं इसलिए लेता हूँ क्योंकि मैंने आपको बताया है कि इफ आई एम गोइंग टू हैव रिप ये वाला पार्ट, तो मैं अपनी बॉडी में से वाटर सॉल्ट सब निकालूंगा, पर मैं उसके साथ गंजा वीक और मैं ये नहीं, यूं नहीं होना चाहता कि हाँ दोस्तों तो ये हो गई बात, नहीं, दैट्स व्हाई आई एम टेकिंग दिस। तुम एक्सरसाइज करो, इफ यू डोंट हैव अ मसल मंड के खाना खाओ, गो फॉर चिकन बारबेक्यू ये सब कुछ, उस पर पैसे लगा भाई, ये सप्लीमेंट्स ना खा और अंडे एग वाइट्स खाओ। अभी इन सप्लीमेंट्स के साथ ये प्रोटीन्स के साथ मैं जब अंडे खाता तुम लोगों को नजर आऊंगा ना 18-18, तब ये जो है ना ये जो वेस्कुलैरिटी जो भी बिल्कुल ये देखो ठूस फूस फूस फूस, ये इतना कुछ करने के बाद भी देखो ठंडा हो गया क्योंकि डिप्लीशन है, दैट्स कॉल्ड डेफिसिट। यही मैं बताना चाह रहा था कि वीक नहीं होना, तो मैं भी नहीं होऊंगा इंशाल्लाह। एक आदमी ने पूछा वीकनेस के लिए कोई बता दें सप्लीमेंट, तो बुरे काम छोड़ दो। हैदर नाम है इनका, आगा ने वो देखा मेरा, और आगा ने जिस तरह मैं थोड़ी सी क्लास ले लेता हूँ अगर कोई ज़्यादा बकवास करे मेरे पेज पे, तो उन्होंने कहा कि आप ना किया करें, अच्छा नहीं लगता, आपको ज़रूरत नहीं। वेल आगा आई डू अंडरस्टैंड व्हाट यू आर ट्राइंग टू से, कि मुझे उनको रिप्लाई नहीं करना चाहिए, लेकिन आगा पता है कुछ लोग होते हैं जो लोग देखा अनदेखा कर देते हैं, ब्लॉक कर देते हैं, मुझे मुझे मेरा दिल करता है कि एटलीस्ट आई टॉक टू देम, आई आंसर देम बैक। अब तुम मानोगे कि वो जब मैं उनका जिस जिस लड़के का मैंने जवाब दिया है उनकी बातों का, उसके बाद दे आर नो वे, मैंने हार्डली 2 या 3 लड़कों को ब्लॉक किया बिकॉज दे वर अब्यूसिव, उनके अलावा जिनकी मैंने क्लास ली है नॉट दे आर नॉट सेइंग एनीथिंग। सो जरूरी नहीं है कि आप उनको लेट गो करो, ये करो, वी आर जस्ट अ स्मॉल कम्युनिटी राइट नाउ, हम लोग हार्डली 1500 लोग हैं ऑन दिस संडे वाले दिन, तो अगर इसमें भी 3-4 पंखिया है तो मैं तो बर्दाश्त नहीं करूँगा। लेकिन अगर आई विल स्टिल टेक योर सजेशन और मैं नहीं क्लास लूँगा। अफरोज़ तजम्मुल, अफरोज़ आई लव यार योर थिंग बिकॉज दिस शोज़ कि आपको नॉलेज है काफ़ी। अफरोज ने कहा अबाउट माई कैलरी ट्रैकिंग, दो आई हैव जस्ट स्टार्टेड टुडे सीरियसली, लेकिन उन्होंने कहा कि उसमें जो भी आएगी वो एक न्यूट्रल सी, या आप कह सकते हो जेनेरिक, द वर्ड ही यूज्ड इज यूनिवर्सल मेथड ऑफ कुकिंग, तो हलीम का होता नहीं है तो कुछ भी होगा। अगेन ये जो होल ट्रांसफॉर्मेशन है ना, इट्स बेस इज कि लाइफ ईजी रखनी है। इस कैलरी ऐप में अगर हलीम की क्वान्टिटी के ऊपर क्या लिखा है, 100 कैलोरीज का फर्क होगा, 50 का होगा, नहीं मैटर करता। आई नो हाउ मच कैलोरीज आई एम बर्निंग, ये वो जो ये बैंड है जिसकी मैंने क्लास ली है ये बकवास है। आई नो व्हाट आई एम डूइंग, आई नो कि मैंने कितने अपने आप को टॉर्चर किया है इन 2 वीक्स में, बिकॉज आई कैन सी द मिरर। क्रिस गैथिन्स, जब अगर आप उसकी वीडियोज देखो, अभी वो जो हर मंडे को वो भी वेट करता है, तो ही सेज के वेट करना है, देन यू सी द मिरर ऑल्सो। वेट मशीन देख के खुश नहीं होना दादा, क्योंकि तुम लोगों को मैं ये अगर कहूँगा ना कि देखो मैंने 4 kg गिरा दिए, शर्ट उतारूंगा और उसके बाद बस यूं हुआ होगा, तुम कहोगे ये क्या गिराया, राइट? तो हम सबको ज़रा कटिंग चाहिए, हम सबको ज़रा शेप्ड अप बॉडी चाहिए, तो इसलिए वो कहता है कि मिरर भी ज़रूर देखना है। तो माई थिंग इज़ कि आप टेंशन ना लो, आप टेंशन ना लो इतनी छोटी छोटी चीज़ों की कि यार उसकी नहीं है, इससे फ़र्क नहीं पड़ता। इन कैलोरी काउंटर्स और इनके बगैर भी लोगों ने बॉडीज़ बनाई हैं अपनी, रिमेंबर दैट। मैंने भी बनाई थी पहले व्हेन आई वाज 21, और भी बड़े अब आगे शश के, ठीक है अच्छा लगता है, बैंड भी पहनो, काउंट करो कैलोरीज, सब बकवास। अदर क्वेश्चन वाज कि शेप में वापस आना आसान होता है बिकॉज ऑफ द मसल मेमोरी, या क्योंकि मसल इज देयर, उसको सिर्फ आप प्रोटीन देते हो, अपनी डाइट अच्छी करते हो, इट पॉप्स आउट। लेकिन विद एज पैशन कम हो जाता है यार, एंड विद एज आपकी बॉडी उस तरह रिएक्ट नहीं करती, मेटाबॉलिज्म ज़रा स्लो हो जाता है, तो फॉर दैट आई नीड दीज थिंग्स। अभी तक मैंने ना फिश ऑयल और CLA का कॉम्बो नहीं शुरू किया, मैंने बर्नर्स नहीं शुरू किया, आई शोड यू आई हैव देम इन माई स्टैक, लेकिन यूज़ नहीं किए। ये नेचुरल मैं week 2 में, तुम लोग जब 2 वीक्स बाद दिखाऊंगा कि नेचुरल मैं यहाँ तक आ गया हूँ। अभी तो मैंने बारूद अंदर डालना है, तो जब बारूद डालूंगा तो मैं छिन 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 कटिंग कर दूंगा इसकी। वेरी गुड यार, आई नो कि यू हैव नॉलेज, तो मुझे अच्छा लगा कि आपने इतनी अच्छी बात पूछी। एनीवे थैंक यू। अली खान ने 31st of August से ट्रांसफॉर्मेशन में शुरू की, ही वॉज 109, नाउ ही इज 104, सो ही लॉस्ट अबाउट 5 kgs, ही इज टेकिंग लाइक 1500 कैलोरीज विच इज बैड। यू कैन नॉट टेक 1500 कैलोरीज, एटलीस्ट द मिनिमम इज 1600 टू स्टे गुड फिट, इम्यूनिटी ख़राब नहीं होगी, प्लस इस तरह
एकदम नहीं गिराते कैलोरीज, ये मैंने पहले भी कहा था। तो अली रैपिड रिजल्ट्स के चक्कर में यार वीक मत हो जाना, कोई और चीज़ ना करवा लेना, यू आर इन द रिदम। अच्छा अब तुमने कहा है कि शुड आई स्टार्ट टेकिंग सप्लीमेंट्स फ्रॉम नाउ ऑनवर्ड्स, अब बात ये आ गई कि सप्लीमेंट तब चाहिए होते हैं व्हेन यू फील लाइक टेकिंग इट, कि यार मसल गिर रहा है, नाउ आई नीड प्रोटीन, यार मुझे ना ऑब्वियसली मेरे कोई बोन्स का मसला है तो मुझे अपना ऑस्ट्रियो केयर फिश ऑयल के साथ चलाना है। मल्टी वाइटामिंस तो मैं हमेशा कहता हूँ कि बस लेते रहो, अगर आप डाइट पर हो वो तो मस्ट है, उसके ऊपर एड ऑन्स है यार, एड ऑन्स करना चाहते हो बालों के लिए अलहदा ये अलहदा, वो तो बेच रहे हैं, वो आपको बेचेंगे, आपने लेना है। मल्टी वाइटामिन इज मस्ट, क्योंकि अगर आप डाइट पर हो, और जो डाइट पे नहीं खा पाएगा वो आपको कुछ नहीं खा लेना भाई सप्लीमेंट, जिनको वेट गेन करना है मसल गेन करना है तुम्हें बस खाना है, तुम्हें बस खाना है, खाते जाओ, अपनी कैलरी जो है वो बढ़ाओ, वर्कआउट हार्डर, एटलीस्ट बर्न करो 2500 कैलरीज एंड टेक 2000 कैलरीज, इस पर मैं बाद में आऊँगा, ये बहुत लंबा व्लॉग हो रहा है। अरसलान उस्मानी, लोअर चेस्ट पे फैट है मेरी, यू मीन टू से कि आगे जाके बिल्कुल ही थन थन हो जाए, डाइट कर मेरी जान, डाइट कर, चेस्ट नहीं चाहिए, द बॉडी टाइप्स विच आर इन फैशन मेरी जान, चेस्ट नहीं चाहिए, लाइट सा बस कट हो, आई हैड अ बिग चेस्ट, अब खत्म हो गई क्योंकि मैं उस पर इतनी मेहनत नहीं करता, रेपिटेशन बढ़ाओ। अब क्रिस गया थिंग के प्लान में आई एम डूइंग 50 रैप्स 60 रैप्स तो डेली करता हूं, मैं मर जाता हूं, मैं डेथ हो जाती है मेरी, तो वो उससे बनने नहीं लगा, 8 रैप से बनता भाई, वो बनाने नहीं, हमने तो पॉप करना है, तो रेपिटेशन बढ़ाओ, लटकने कुछ नहीं देंगे, ना लटकना चाहिए। एक लड़के ने पूछा बार बार यहाँ क्यों देखते हो, यार मैं एक्टर हूं ना, मैं स्टाइल मारता हूँ ये वाला, तो यहाँ कुछ नहीं पड़ा, यहाँ कोई चीज नहीं पड़ी, इतनी बकवास कोई देख के नहीं कर सकता। वी आर डन विद द क्वेश्चंस, अजीब सा क्वेश्चन आंसर सेशन था, क्योंकि मैं बड़ी स्पीड में कोशिश की, क्योंकि यार ये तो व्लॉग मौत हो जाएगी, व्लॉग कम और मौत ज्यादा हो जाएगा। एक लड़के ने पूछा था कि बजट लीन बॉडी कैसे बने, तो दो सिंपल सी बात है, आपने नहीं लेने सप्लीमेंट्स, गुड, नहीं लेने बर्नर्स हैं, गुड, आप क्या करो, आप फिर नेचुरल रिसोर्सेज पे जाओ, अंडे बहुत सस्ते हैं अभी भी एज कम्पेयर टू प्रोटीन, गो फॉर एग वाइट्स, अपना आहिस्ता आहिस्ता बढ़ाओ, इवन दो के जहर हैं खाने में, लेकिन 6 से 8 करो, 8 से 10 करो, 12 करो, आपने जो प्रोटीन इनटेक मैंने आपको बताया, इफ यू वांट टू हैव गुड मसल बढ़ाना है, लीन बॉडी को मेंटेन करना है, तो 3 grams पर चाहिए, जैसे मुझे 240 चाहिए, तो मुझे वो पूरी करनी है, अंडे खाओ, चिकन ब्रेस्ट खाओ, ये नहीं हो सकता कि यार आपने एक ऐसा शौक कर लिया है कि विच रिक्वायर्स मनी, विच रिक्वायर्स फूड, डन। अब आप घर का सालन खा के रोटी खा के नहीं बना सकते, आई एम नॉट गोना लाई टू यू, आपको खुद ढूंढना है। अब मैं एग्जांपल देने लगा आपको, ओट्स, अगर आप किसी बड़े स्टोर पे जाओगे ना, एक अच्छे से पैक में लिखा होगा ऑर्गेनिक ओट्स, ये ओट्स वो ओट्स, एंड दे आर अबाउट 2500, डन दोस्त, वही ओट्स तुम पाकिस्तानी लोकल ब्रांड का ले लोगे वो 200 का मिल जाएगा। अंडे मिलते हैं वो कहते हैं ओमेगा 3 रिच एग्स, ये वाले एग्स, वो वाले फ्री केज, ये वाला वो वाला और दूसरा एग, और साइंटिफिक रिसर्च है, लोगों का सिर्फ जायका ही थोड़ा सा डिफरेंट होता है, बाकी सब वही होता है, नाना कभी भी नहीं मानेंगे, लेकिन देसी अंडे और विलायती अंडे में कोई फर्क नहीं है, ये साइंटिफिकली प्रूवन है। दूसरा अंडा एग वाइट ही खाना है, तो आपने वो वाला अंडा खाना है, सस्ते से सस्ता ढूंढ लो, सबसे चीप सोर्स है ऑफ प्रोटीन, आपको रिसर्च करनी है यार। आई एम नॉट अ गॉड फादर बॉडी बिल्डिंग का, आई एम जस्ट आंसरिंग यू गाइज बिकॉज एक कनेक्शन है, स्पेशली उन लोगों से जो मेरे साथ तब से हैं, व्हेन आई स्टार्टेड दिस ऑल यार, तो आई ओ यू दिस। तो आपने खुद डिसाइड करना है कि यार मुझे अपना बजट कैसे मेंटेन करना है, घर में पका चिकन धो लो उसको, अब जैसे मैं बारबेक्यू वाले के पास जाता हूँ, वो कहता है मसाला लगाने, मैं कहता हूँ नहीं इसको धो दे भाई, वो जहर हो जाता है, लेकिन स्टिल खाना पड़ता है। मैं हलीम में ऐड क्यों करता हूँ, इतना सा पोर्शन होता है हलीम का, ताकि वो अंदर चला जाए, अदरवाइज तो अंदर ही नहीं जाता। बर्नर, किसी को फैट बर्न करना है, बर्नर्स नहीं खाने, CLA बहुत महंगा है, 4000 का एक पैक है, उसके साथ फिश ऑयल डालना पड़ता है, एसिटिल एल-कार्टिनिन, एल-कार्टिनिन, ठीक है नहीं करनी, कॉफ़ी पियो, फिर तुम लोग कहते हो इतनी कॉफ़ी पियेंगे तो वो हमारा ये हो जाएगा अनहेल्दी या BP शूट, तो बेटा घर बैठो पे, ये उनके लिए था जो ये बातें करते हैं, अगर आप नहीं कर रहे तो गुड गुड, ये आपको ढूंढने हैं सस्ते ओट्स, आपको गुड कार्ब्स के लिए स्वीट पोटैटो लेना है, स्वीट पोटैटो पाकिस्तान में रुलता फिरता है यार, वो खाओ, गुड कार्ब्स, गुड कार्ब्स, देखो क्या है गुड कार्ब्स। अच्छा, इट इज अ टर्म कॉल्ड MSG, MSG होती है हर चीज में, अजीनोमोटो, यूमामी, पता नहीं क्या बकवास है, तो ये सब उसके नाम है। आप कोशिश करो, क्योंकि इसका मसला क्या होता है, बड़ी एडिक्टिव होती है जिन चीज़ों में MSG होता है, तो ये जो मैं दाल तक खाता हूँ ना, इसलिए दिस इज नो MSG, तो आपको ये चीज़ करनी है, क्योंकि इसके बारे में
जो इसको प्रो एमएससी लोग हैं, मतलब जो चाइनीज हैं, जो कंपनी है जो एमएससी बनाती है, उन्होंने भी बहुत ज़्यादा रिसर्चेस ऊपर फेंकी हुई हैं कि नहीं इस गुड इस बैड ये वो, हमने नहीं सुनी, बस नो एमएससी है, हमने नो एमएससी वाली चीज़ खा देनी, ग्लूटन फ्री है, देयर सम पीपल गोरे भी कहते हैं नहीं ग्लूटन से तो कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता, ये नहीं पड़ता, हमें नहीं पड़ना इस चक्कर में, हम ग्लूटन फ्री खा लेंगे, अगर खाना भी होगा पहली बात हम कुछ खा ही नहीं रहे, विच इज़ कॉल्ड ग्लाइसीमिक, हाई ग्लाइसीमिक लो ग्लाइसीमिक, ये एक चार्ट है, ये एक चार्ट है ग्लाइसीमिक चार्ट। अच्छा, इस तरह के बहुत ज़्यादा चार्ट्स होंगे तो आप उसमें देख सकते हो कि थिंग्स विच आर लो ग्लाइसीमिक एंड हाई ग्लाइसीमिक। लो ग्लाइसीमिक चीज़ें वो होती हैं विच टेक्स अ बिट टाइम, आपकी बॉडी में जाके डाइजेस्ट होती हैं स्लोली स्लोली, दे कन्वर्ट इनटू ग्लूकोज, और क्योंकि आपकी बॉडी हर चीज़ का ग्लूकोज ही बना लेती है चाहे जो मर्जी हो। अब क्या मसला है, लो ग्लाइसीमिक चीज़ें होती हैं तो बॉडी आराम से अपना काम करती है, आपकी शुगर स्पाइक नहीं करती, आपको एक मतलब बॉडी बिल्डिंग के लिए, आपको जिम जाने के लिए, लीन बॉडी के लिए आपको लो ग्लाइसीमिक चीज़ें खानी, तुम लोग यहाँ तक रहो साइंस में मत जाना, लो ग्लाइसीमिक चीज़ें खानी है। तो डाउनलोड दैट चार्ट, भरा पड़ा है, फ्री मिलता है, कौन सी सब्जी लो ग्लाइसीमिक है, कौन से फल कौन से फ्रूट्स लो ग्लाइसीमिक है, तुमने उस चार्ट को फॉलो करना है, किसी से नहीं पूछना, तुमने देखना है कि यार अच्छा एप्पल इज लो ग्लाइसीमिक आई कैन हैव इट, अब डेट्स खजूरें हाई ग्लाइसीमिक है हमने नहीं खानी। जो बॉडी मैं बनाने जा रहा हूँ और अगर आपने बनानी है कि सबका दिल करता है यार टू हैव सिक्स पैक्स, लड़का खड़ा है और सब नज़र आए और ये तो वो, तो उसके लिए ये चीज़ें भी काउंट करती हैं लो ग्लाइसीमिक हाई ग्लाइसीमिक। दैट्स वाई आई वॉज लुकिंग फॉर स्टील कट ओट्स, आप पता चला है क्योंकि जो प्रोसेस्ड, किसी ने मुझे आज ही कहा है क्वाकर ओट्स हैं ये वाले ओट्स ले लो, दे आर प्रोसेस्ड इजी टू कुक रेडी टू कुक, पानी डालो बन जाते हैं क्योंकि दे आर हाई ग्लाइसीमिक। स्टील कट ओट्स दे वी विल डिप देम इन मिल्क फॉर होल नाइट, स्लोली उनमें वो दे विल अब्सॉर्ब मिल्क और वो स्लोली डाइजेस्ट होंगे, तो मुझे वो वाला अपना ब्रेकफास्ट बनाना है, तो इसके पीछे एक साइंस है। चिया सीड्स मैंने क्यों लेने हैं, चिया सीड्स आर द मेन सोर्स ऑफ वेजिटेरियन प्रोटीन शेक्स, जितने भी दुनिया में प्रोटीन शेक्स हैं वेजिटेरियन का मेन सोर्स चिया सीड्स होता है क्योंकि वो एक वाई चीज़ है जिसमें सबसे ज़्यादा प्रोटीन है, तो चिया सीड्स भी ढूंढ लूँगा मैं। डोंट वरी, ये लाइट थोड़ी सी डिम हो रही है, मैं जरा इसकी बैटरी बदल लूँ, बैक लाइट आ गई वापस। अच्छा, मुझे नहीं पता, पीपल आस्क मी कि अब आप ये यूट्यूब वाली ट्रांसफॉर्मेशन के बाद क्या करेंगे, वो तब देखी जाएगी, अभी तो सिर्फ मुझे इतना पता है कि आई स्टार्टेड दिस, ये जनरेशंस देखेंगी, लेकिन नाउ यू आर कनेक्टेड और तुम लोग पूछते रहोगे यार मैं एक संडे का ये दिन है टॉकिंग सेशन है, नाउ आई हैव यू गाइस, मुझे मैं तुम लोग का जो थैंक्स करता हूँ ना वो ड्रामा नहीं है, सीरियसली मुझे उठाकर जिन तुम लोग लाते हो फ़ायदा मेरा है, आई हैव This is not my work, this is not what I'm doing right, it's going to be a fun part. हाँ, things will get serious in future because I wanted to talk about our future vlogs also. मैं ये कैमरा नहीं लेके जाता, I told you before, मैं फ़ोन पे करता हूँ, even though the result is shit, लेकिन ठीक है, क्यों, क्योंकि अभी चीज़ें इतनी सीरियस नहीं लेनी, इट्स शूटिंग 1080p, मुझे लगा लूँगा इस पर लेंस, ये रखे हुए मैंने शौकिया लेंस कब के लेके, तो ये पड़े हैं, कोई टेंशन नहीं है, अल्लाह ज़िंदगी दे मुझे, साथ ही मैं छोड़ूंगा तुम लोगों का, मैं सब चीज़ें खाने के बावजूद तुम लोगों को कभी नहीं कहूँगा कि तुम लोग ये चीज़ें खाओ, अनटिल एंड अनलेस यू यूज़ देम आफ्टर रिसर्चिंग, तुम्हें रिसर्च करनी चाहिए अपने बारे में, बॉडी की क्या नीड्स हैं, जिनको रिजल्ट्स मिल रहा है आफ्टर वॉचिंग दिस कि कैसे उनका भी बॉडी, क्योंकि यार आपको मेहनत करनी है, आप भी 50 स्टेप लगाओ, जो कहता है क्रिस गैथिंस, मैं सुबह उठ के उसकी वीडियो देख के जिम जाता हूँ, आई डू दैट, मैं अपने जिम के हिसाब से वो शूट करता हूँ, वो 2 मिनट में एडिट होता है, मैं तुम लोग को दिखा देता हूँ, तुम लोग फॉलो करो रिजल्ट मिलेगा। अगेन जो आज का मेरा मुद्दा था वो ये था, आपने ये फ्रॉडिए ट्रेनर से बचना है, आपने उस ट्रेनर को मानना है जो सचमुच ट्रेनर हो, आप पे मेहनत करे, उसको आपसे एक तरह से प्यार हो यार, ये नहीं कि वो बस पैसों के लिए आपको एक्सरसाइज करा रहे, वो पैसे अपनी डाइट में लगाओ, भरा पड़ा है, मतलब उनसे बड़े ट्रेनर कोई नहीं है जिम स्टेफनी से और या ये क्रिस गैथिन से, जिनकी अपनी कंपनी चल रही है एंड दे हैव दिस होल एक्सपीरियंस, जिन है वो इस काम में, ये वो जो लोग हैं जो पूछते हैं ये कैब्स कहाँ से आ रही हैं और इन पे वीडियोस करें, वो सब प्लान्ड है मेरी जान, मैं जैसे इधर व्हेन आई डिजर्व टू टेल यू समथिंग, देखो फैशन पे बात करना इज रियली इजी, मैं सुबह शुरू हो जाऊँगा, लेकिन मुझे अभी एक अपनी एक आई एम गोइंग थ्रू अ फेज कि जहाँ मुझे अपने आप को ट्रांसफॉर्म करना है, डोंट वरी मैं आगे हूँ यहाँ, तो इंशाल्लाह वो भी शुरू हो जाएगा। अब जो मेरी अचीवमेंट है,
अगर वो लोग जो मेरे साथ शुरू में थे उनको वो मेरा गोल मुझे याद था, तो आफ्टर दिस 18 डेज आई हैव दिस जॉब. तो इंशाल्लाह अभी तो 70 दिन पड़े. आई होप तुम लोग बोर नहीं होगे, और आज नहीं तो कल ये वीडियोस तुम्हारे काम आएंगे और ये बातें तुम्हारे काम आएंगी. और मैं तो सोच रहा था किसी एक का भला हो जाए, और यहाँ तो अल्लाह का शुक्र है कोई 20 से 30 लड़के हैं जो मुझे डेली मैसेज करके बताते हैं कि उनकी लाइफ में क्या चेंज आ रहा है आफ्टर वॉचिंग दिस, और कैसे वो ट्रांसफॉर्म हो रहे हैं. कोई सिगरेट छोड़ रहा है, किसी की कहाँ पेन था, नाउ दे आर फीलिंग गुड. तो यार चल रहा है, अल्लाह इसी तरह चलाता रहे. तो वी आर डन विद द संडे. टुमारो बहुत मेहनत शुरू करनी है और थिंग्स विल गेट साइंटिफिक. वीक 3 है क्रिस गैथिंस का. आई हैव सीन द वर्कआउट, इट्स वेरी हैवी. शुरू करते हैं दोबारा से हमारे वही सस्ते से व्लॉग और ट्रांसफॉर्मेशन. तो इंशाल्लाह कल से सोच बनेंगे दोबारा, अल्लाह ने किया तो.